अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मिर्ज़ा नुमैर अहमद बेग और आप देख रहे हैं कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पावर सप्लाई और उनके कनेक्टर्स के बारे में। पावर सप्लाई कितने तरीके की होती हैं और उनके कनेक्टर्स क्या काम करते हैं। ये जो इस पिक्चर के अंदर आप पॉइंटर ले लेता हूँ। ये वाली पावर सप्लाई जो है ये गेमिंग की पावर सप्लाई कहलाती है। ये इसके कनेक्टर्स होते हैं, ये इसके वॉट लिखे होते हैं जो मेन गेमिंग वगैरह के काम आते हैं, 750 वॉट वगैरह। ये ठीक है, शुरू करते हैं। ये ATX पावर सप्लाई कहलाती है। इसके मुख्तलिफ किस्म के कनेक्टर्स होते हैं, जैसे ये नज़र आ रहे हैं। पहले देखते हैं, ये वही बता रहे हैं डिफरेंट टाइप कनेक्टर्स हैं। P1 कनेक्टर 20 और 24 पिन का होता है। ये देखिए, ये 4 पिन ये थी और 20 पिन ये थी। ये मिला के लगा सकते हैं। पुराने सिस्टम में सिर्फ ये 20 पिन लगती थी, फिर उसके बाद जो मदरबोर्ड आने शुरू हुए उसके साथ ये ज़्यादा प्रोसेसिंग के साथ उनको ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़ी, तो ये कनेक्टर ऐड कर दिया नई सप्लाई के अंदर, यानी नए बोर्ड्स के अंदर ये ऐड कर दिया ताकि ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे पाए, जो कि अब हम यूज़ कर रहे हैं। ये वही लिखा हुआ है, बता रहा हूँ कि भाई मॉडर्न कनेक्टर्स जो होते हैं वो ज़्यादातर 24 पिन के होते हैं। P1 कनेक्टर कहलाते हैं ये ज़्यादातर, इनको P1 कनेक्टर कहते हैं। ये मॉडर्न कनेक्टर्स होते हैं। ये इनके सारे वॉट लिखे हुए हैं कि देखिए, जैसे ब्राउन है, 3 वॉट का है। ब्लैक ये कॉम पोर्ट है, +5 ये रेड वाली, ये 5 वोल्ट की है। और इसी तरीके से जो भी रेड होगी वो 5 वोल्ट की होगी। जो येलो है ये 12 वोल्ट की है। देखिए, ये एक और रेड है, ये भी +5 है। इस तरीके से इसकी चीज़ें होती है। ये छोटा वाला जो कनेक्टर बता दिखाया था मैंने आपको, 4 पिन वाला, ये P4 कनेक्टर कहलाता है। ये 12 वोल्ट पावर सप्लाई केबल यूज भी लेटेस्ट, मतलब ये 12 वोल्ट की इसके अंदर सप्लाई होती है। प्लग इन नियर द CPU के करीब लगा हुआ होता है। जिन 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 मदरबोर्ड्स को ज़्यादा सप्लाई चाहिए होती है ये उनके लिए यूज़ होता है, नए मदरबोर्ड्स के लिए। यही आपको बताया गया था। ये इस टाइप का होता है। ये देख रहे हैं आप, ये मैंने राउंड भी कर दिया। ये 8 पिन के भी होते हैं और 4 पिन के भी होते हैं, बोर्ड के साथ सॉकेट में होते हैं। तो जो 8 पिन के होते हैं ये उनके कनेक्टर्स अवेलेबल होते हैं। ये कनेक्टर खरीद के लगा देते हैं, 4 को वो 8 कर देते हैं। तो डायरेक्ट सप्लाई तो पावर सप्लाई होता है, न्यू ये द P8 कनेक्टर कहलाते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पावर सप्लाई की चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।